बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से जुमेरात का दिन है और रमज़ानुल मुबारक का 8वां रोज़ा है। पता ही नहीं चला 8 रोज़े भी हो गए हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह ताला ने हमारे रोज़ेदारों के ऊपर बहुत बड़ी नेमत दी है, क्योंकि आज भी बहुत ही बड़ा और अच्छा दिन गुजरा है हमारे लिए, क्योंकि काफ़ी ठंडा मौसम था। और ये नहीं है कि हमारे डेरा गाजी खान में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में ये ऐसा ही मौसम है। तो बाकी अल्लाह पाक अपना रहम और करम करे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से हम लोग आप दोस्तों के लिए शाहज़ेब गोट फार्म की तरफ से 10 बकरियों का सेट लेकर आए। राजनपुरी बिल्कुल ही वाइट पट्टे हैं, बिल्कुल ही खूबसूरत चीज़ें हैं। ये फ्रंट कैमरे में अपनी वीडियो बनाने का मकसद यही होता है ताकि आप लोग हमसे यानी कि वीडियो कॉल में भी बात कर सकें और आप लोग फ्रॉड से भी बच सकें, क्योंकि आपको पता है आजकल लोग ऑनलाइन पे काफ़ी फ्रॉड कर रहे हैं। पेमेंट वगैरह मंगवा लेते हैं, फिर नंबर वगैरह बंद कर देते हैं, हमारी वीडियो लगा देते हैं या पिक्चर वगैरह लगा के। तो आप लोगों ने उनके ऊपर भरोसा नहीं करना मेरे प्यारे भाई। वीडियो जिससे आपने जानवर लेने हो ना, आप लोग उस बंदे से वीडियो कॉल में लाजमी बात कर लिया करें। अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखाते हैं, वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है मेरे भाई। अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ें। ये नंबर 1 पे पाठ आ रही है माशाल्लाह से। इसकी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। मज़े की बात ये मेरे प्यारे भाई, इतनी लेंथ और हाइट है और मज़े की बात है अभी भी 2 दांत है। हालांकि इस तरह का जानवर 4 दांत 6 दांत हो जाता है, लेकिन ये माशाल्लाह से अभी 2 दांत है। इसके बाद आपको मज़ीद मैंने और भी अच्छी अच्छी लाटें दिखानी है। इंशाल्लाह से आपने हमारी वीडियो मुकम्मल देखनी है, लाइक और शेयर करना है। इस तरह की पटें जो होंगी मेरे प्यारे भाई, आपने सिर्फ इनके साथ एक बड़ा ब्रीडर लेना है जो माशाल्लाह से क्रॉस होने के काबिल होती हैं। बिल्कुल ही खूबसूरत चीज़ें हैं। अगर थोड़ी छोटी लेंगे उसके ऊपर आपको 2-3 माह मेहनत करनी पड़ेगी, इसके ऊपर आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। दाम दिखा मुलर, ये मैं आपको करीब से दिखाऊँ ना, ये देखें प्योर 2 दांत माशाल्लाह से, यानी कि ये तकरीबन 12 माह से लेकर 14 माह की पट है। कोई जानवर 12 माह में धुंधा होता है, कोई 14 माह में होता है। ये नंबर 1 पे आ रही माशाल्लाह से। इसकी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। वीडियो मेरी मुकम्मल देखनी है, आपको और भी इससे अच्छे और सस्ते जानवर दिखाने हैं, इंशाल्लाह से मज़ा आएगा। अभी आपको 2 नंबर वाली दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई, ये देख लें माशाल्लाह से। ये अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों नंबर 2 पे आ रही है माशाल्लाह से। इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती और लेंथ हाइट आप दोस्तों के सामने बहुत ही ज़बरदस्त और रोड क्लास चीज़ है। ये भी मेरे प्यारे भाई अभी 2 दांत नहीं हुई, मज़े की बात है, अभी खीरी है, तकरीबन 10 माह की पट है, बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है। तो मेरे प्यारे भाई, हमारे जितने भी नबी पाक यानी कि हमारे नबी से लेके जितने पैगंबर गुजरे हैं, सब ने बकरियाँ रखी थी। हज़रत आदम से लेके जितने भी पैगंबर गुजरे हैं, तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बकरियाँ रखी थी। तो आप लोग भी बकरियाँ रखें। कारोबार में एक तो बरकत होती है और अल्हम्दुलिल्लाह से आपको आपके कारोबार में फ़ायदा भी होगा। 2 रखें, 3 रखें, 4 रखें, आप लोग रखें, अल्हम्दुलिल्लाह से इसमें आपको फ़ायदा है, नुकसान नहीं है मेरे प्यारे भाई। अगर आप लोग खुद ले सकते हैं आप लोग खुद लें, अगर आप लोग खुद नहीं ले सकते आप किसी ऐसे मजबूर बंदे को लेके दें जो अल्हम्दुलिल्लाह से देखभाल करने वाला हो, जो यानी कि गरीब बंदा हो, आपके रिश्तेदार होंगे या कोई भी आपका ऐसा जो करीबी बंदा हो जो बकरियों की देखभाल कर सके। ये मेरे प्यारे भाई नंबर 2 पे आ रही है। इसके मैं आपको दांत दिखा देता हूँ करीब से, ये आप लोग चेक करना। दांत दिखा मुलर, ये देखें अभी कच्ची खीरी है माशाल्लाह से। पक्की खीरी होता है ना, हम कहते हैं पक्का, यानी कि दोंदा हो गया है ना, इस वजह से आप लोग चेक कर लें। बकरा दोंदा जैसे होता है ना, हम कहते हैं पक्का खीरा हो गया है, यानी कि दोंदा जल्दी हो जाएगा। अभी मज़ीद इसको तकरीबन 2 माह लगेंगे 2 दांत होने में। ये मज़ीद कितना हाइट निकालेगी ये आप दोस्तों के सामने है। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 2 पे अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी मैं आपको 3 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये देखें, इसका चेहरा देखें, बिल्कुल ही तोता शेप ओरिजिनल चीज़ है मेरे दोस्तों माशाल्लाह से। ये भी आ रही है बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है। ये आप लोग देख लें। एक एक करके मेरा दिखाने का मकसद क्या होता है, ताकि आपको सही माने में चीज़ें दिखाई जाएं और अच्छी चीज़ें दिखाई जाएं, ताकि आप लोग अगर कार्गो में भी हमसे मंगवाते हैं ना, तो नंबर हमारे मौजूद हैं, 2 ही नंबर होते हैं। आप लोग इन नंबरों पर रब्ता करके ये जानवर ले सकते हैं। बाकी मेरे प्यारे भाई, जिस बंदे से भी माल लें पहले वीडियो कॉल में लाजमी बात कर लिया करें कि वीडियो वाला बंदा है भी या नहीं है। आप लोग इससे फ्रॉड से भी बचेंगे और आप अल्हम्दुलिल्लाह से यानी कि किसी के दबाव में भी नहीं आ सकते। या अक्सर लोग आजकल जैसे पैसे मंगवा लेते हैं ना, तो बाद का नंबर बंद कर देते हैं, तो हमारा नाम भी ख़राब कर रहे हैं और भी हमारे बहुत से गोट फार्म वाले हैं तो उनका नाम भी। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 3 पे और ये माशाल्लाह से दांतों में खीरी है। इसके दांत आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है। ये आप लोग देख लें। एक ब्रीडर लेना है आपने, इनके साथ अल्हम्दुलिल्लाह से मेहनत होगी। इनके ऊपर मेहनत करने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ी छोटी लेंगे तो उसके ऊपर आपको 2 महीने 3 महीने मेहनत करनी पड़ेगी। ये 3 नंबर पर आ रही है दोस्तों माशाल्लाह से। अभी मैं आपको 4 नंबर वाली दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। और दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रही है नंबर 4 पे पाट आ रही है। इसकी भी खूबसूरती देख लें और क्वालिटी देख लें, तो ये भी मज़े की बात है। अभी दांतों में खीरी है, बहुत ही ज़बरदस्त और रोड क्लास चीज़ है। चुन चुन के हमने आप दोस्तों के लिए दाने निकाले ताकि आपके लिए अच्छे और खूबसूरत दाने निकाले जाएँ माशाल्लाह से। आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसके भी दांत दिखाओ भाई, ये देखें,
ये भी अभी खीरी है माशाल्लाह से, ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 4 पे। तो अभी मैं आपको 5 नंबर वाली दिखाता हूँ। और माशाल्लाह से दोस्तों ये नंबर 5 पे आ रही है, बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है, ये आप लोग देख सकते हैं। और भी बहुत सारे गोट फार्म वाले इस तरह की लाटें आपको दिखाते हैं, लेकिन वो इस तरह से नहीं दिखाते जिस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ ना, एक एक करके सही माने में चीज़ें दिखाई जाएँ, ताकि अगर आप लोग हमारे फार्म पर भी आ सकें, आपको पता चले आपने वीडियो में कौन सी लाट देखी थी। लाट में तो आपको चला फिरा के दिखाएंगे, उसमें कुछ समझ नहीं आता है। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है माशाल्लाह से नंबर 5 पे। अभी मैं आपको 6 नंबर वाली दिखा देता हूँ। मैं मुलर और माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 6 पे, बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है। ये भी वाइट गुलाबी पट है, सारी की सारी आज आपको राजनपुरी दिखानी माशाल्लाह से ओरिजिनल चीज़ है। अभी मैं आपको 7 नंबर 8 9 और 10 वाली दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। और मेरे प्यारे दोस्तों ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 7 पे पट आ रही है, बिल्कुल ही खूबसूरत और रोड क्लास चीज़ है। इसकी भी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती देखें। कुछ इसके अंदर माशाल्लाह से बड़े साइज़ की भी हैं, कुछ जो है ना 1-2 जानवर हैं जो थोड़े नॉर्मल वाले हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से ज़्यादातर बड़े जानवर हैं। ये 7 नंबर पे आ चुकी है। इनकी प्राइस भी आपको बता देते हैं मेरे प्यारे पे, वीडियो हमारी मुकम्मल देखनी है, ये नहीं है कि आपको रेट नहीं देंगे, रेट भी आपको मुकम्मल दिया जाएगा। ये 7 पे आ रही है, अभी आपको 8 नंबर वाली दिखाता हूँ। और ये दोस्तों माशाल्लाह से 8 नंबर पर ये पट आ रही है, और ये वाली आ रही है 9 पे। क्योंकि टाइम थोड़ा कम था तो इसलिए मैंने कहा जल्दी जल्दी आपको जानवर दिखा के फिर पूरी एक साथ लाट दिखा देते हैं। ये 9 आ चुकी हैं। अभी आपको एक 10 नंबर वाली दिखा के फिर पूरे साथ एक साथ बकरियां आपको दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई। वंजन मुलर ये दोस्तों सिर्फ लास्ट पे पाट आ रही है 10 नंबर पे। ये 6 माह वाली पाट है। बाकी इनका जो रेट है मेरे प्यारे भाई, ये आपको मिलेंगी फाइनल 30,000 के हिसाब से। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगी। अभी मैं आपको पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। ये मेरे प्यारे भाई अभी आपको सारी लाट एक साथ खड़ी करके दिखा रहा हूँ, ताकि आपको सही माने में चीज़ों का पता चले और क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो हमारी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह से मैं आपके लिए मजीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहूँगा शादेब गोट फार्म की तरफ से। ठीक है मेरे प्यारे भाई, थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।